कार्टिलेज डिफेक्ट का मतलब क्या होता है कि हमारे जो घुटना है, फीमर, टिबिया, पटेला, उसके ऊपर जो कवरिंग है कार्टिलेज की वो फट गई है। एक नी में पटेला पे फटी है, एक में फीमर में फटी है। जब ओल्ड एज होती है, बुढ़ापा आता है, तो क्या होता है? बुढ़ापे में हमारे घुटने खराब हो जाते हैं। ये कार्टिलेज डिफेक्ट दिख रहे हैं बुढ़ापे के, ये कार्टिलेज उखड़ गया। अब क्या ये दवाई से ठीक होता है? दवाई से तो क्योंकि कभी नहीं होता। किसी भी इंसान को देखा दवाई से ठीक करते हुए? अगर आपका ऐसा हो जाए तो मैं ऑपरेशन से भी ठीक नहीं कर पाऊंगा, फिर मुझे इसको रिप्लेस करना पड़ेगा, स्टील का कार्टिलेज लगाना पड़ेगा। पर मैं नया कार्टिलेज तो नहीं ला सकता ना, कि नया कार्टिलेज आता ही नहीं है। आज आपको मैं क्यों बता रहा हूँ कि मैं कार्टिलेज ट्रांसप्लांट कर सकता हूँ, क्योंकि आपके इतना ज़्यादा नहीं घिसा हुआ, आपके एक पोर्शन से घिसा हुआ है। जहाँ से कार्टिलेज यूज़ नहीं आता वहाँ से निकालेंगे, उस पोर्शन में डाल देंगे। इसको रहता है ट्रांसप्लांट, और ये आपको 100% रिजल्ट देगा। क्यों? क्योंकि आपका खुद का कार्टिलेज। सो आज ये नहीं कराओगे तो वो ऐसा हो जाएगा घुटना। सो कार्टिलेज रीजनरेशन ही तो कोई दवाई नहीं है। कई बार क्या होता है, देखो फीमोरल कॉन्डाइल में लोग बहुत सदियों से कार्टिलेज ट्रांसप्लांट कर रहे हैं, ओट्स बोला जाता है, 100% इफेक्टिव है, सबको मालूम है। जब पटेला की बात आती है ना, पटेला और टीबिया की, वहाँ पर ओट्स पॉसिबल नहीं है। सो वहाँ पर ऑटोकार्ट किया जाता है। ये कार्टिलेज ट्रांसप्लांट ऑटोकार्ट अब ये 2 साल पहले ही आया है, और इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। ये भी आप ही का कार्टिलेज, पर ये टेक्नोलॉजी अभी नई आई है। सो बहुत सारे लोग यूज़ नहीं कर रहे, हम लोग बहुत समय से यूज़ कर रहे हैं। सो आपके लिए यही एकमात्र तरीका है ठीक होने का। और आप अब नहीं कराओगे तो फिर घुटना खराब होगा जी। आप थर्ड ओपिनियन नहीं लेते रहोगे। खड्डा है तो भरवाना ही है जी। आपके यहाँ पर पटेला के पीछे एक खड्डा है, आप चले जा रहे हो खड्डा पूरा। जिस दिन वो कंटेंट डिफेक्ट नॉन कंटेंट हो गया, मतलब अभी तो यहाँ खड्डा है, ये खड्डा यहाँ तक आ गया ना, इधर एज तक, तो ये ट्रांसप्लांट भी नहीं होगा। ये तभी तक तो है जब ये खड्डा कंटेंट है, आसपास हेल्दी कार्टिलेज है। सो इज मैटर ऑफ डेज और मे बी ईयर कि आपको मैं ये इसके लिए मना कर दूँ कि नहीं भी अब ये नहीं हो सकता, क्योंकि अब आप लेट हो गए। क्यों लेट हो गए? क्योंकि हमने सोचा दवाई से ठीक हो जाएंगे। अगर दवाइयों से ठीक हो जाते लोग तो ये बड़ी कंपनी रिसर्च करके ये ऑटोकार्ट क्यों बनाती? ये इसकी ज़रूरत क्या पड़ती है बनाने की, अगर दवाइयों से ठीक हो रहे होते तो? अगर ये चीज़ डिवाइस हुई है, इन्वेंट की गई है और ऑल ओवर वर्ल्ड यूज़ कर रहे हैं, तो मतलब इसी की ज़रूरत है जी। ये तो आप मुझे लास्ट टाइम भी बताया था। मेरा कंसर्न ये था कि जो खटखट आवाज़ आती है, ये खटखट आवाज़ इसलिए होती है, इस बंद होगी ना जब खड्डा बंद हो जाएगा। क्यों नहीं बंद होगी? जब ये खड्डा है, अटक रहा है ना, खट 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 खट, अब ये भर जाएगा तो बंद हो जाएगी। तो एकदम से बंद नहीं होगी, इसको 4 वीक रेस्ट मिलेंगे, फिर एक्सरसाइज कराएंगे, एक्सरसाइज को उठा हुआ रहेगा तो बंद हो जाएगी।